हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम देखेंगे हार्ट साउंड या फिर कार्डियक एरियाज, ऑस्कल्टेशन ऑफ कार्डियक एरियाज, इजी वे। इजी से इजी वे में हम कार्डियक एरियाज, कार्डियक पैथोलॉजी या फिर कार्डियक पैथोलॉजिकल वेरिएशन को हम ऑस्कल्टेशन कर सकें। तो हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होता है? जब वाल्व या तो हार्ट के वाल्व क्लोज होंगे या फिर ओपन होंगे, तब क्या होगा? हार्ट साउंड क्रिएट होगा। अब जो कार्डियक एरियाज होते हैं मोस्टली वो 4 कार्डियक एरियाज होते हैं। 4 कार्डियक एरियाज होते हैं जो कि हम किस में ऑस्कल्टेट करेंगे? चेस्ट बॉल में। जो 4th कार्डियक एरियाज होते हैं उसको हम चेस्ट बॉल में ही ऑस्कल्टेट करेंगे। तो जो हमारे हार्ट साउंड मोस्टली नॉर्मल 2 हार्ट साउंड्स होते हैं। हार्ट साउंड्स 4 होते हैं, फर्स्ट लब, सेकंड डब एंड थर्ड और फोर्थ, जो कि पैथोलॉजिकल कंडीशन में हमको देखने को मिलते हैं। अब हम देखते हैं फर्स्ट मिट्रल एरिया। तो ये क्या है? मिट्रल एरिया बिकॉज सिचुएटेड ऑफ मिट्रल वॉल, सो दिस इज कॉल्ड मिट्रल एरिया। यहाँ पर क्या होगा? अपेक्स बीट कहाँ पर? लेफ्ट 5th इंटरकोस्टल, क्योंकि ये मिट्रल एरिया है, क्योंकि अपेक्स बीट कहीं वहीं पर होती है। अपेक्स बीट ऑफ अपेक्स ऑफ द हार्ट सिचुएटेड डाउनवर्ड ऑफ द बॉडी। तो ये क्या है? मिट्रल क्या है? अपेक्स बीट है 5th इंटरकोस्टल स्पेस। ये 5th इंटरकोस्टल स्पेस है और क्या ये मिड क्लेविकुलर लाइन है, तो उसके मीडियली है, क्लेविकुलर लाइन के मीडियली है। तो दिस इज द मिट्रल एरिया। अब सेकंड पढ़ते हैं ट्राइकस्पिड एरिया। दिस इज द ट्राइकस्पिड एरिया। ये कहाँ पर सिचुएटेड है? 5th इंटरकोस्टल स्पेस। ये 5th इंटरकोस्टल स्पेस है और 2 सेंटीमीटर अबे फ्रॉम द स्टर्नम। अबे क्या 2 सेंटीमीटर अबे है? किसके? फ्रॉम द स्टर्नम से 2 सेंटीमीटर अबे है। कौन सा? ट्राइकस्पिड एरिया। नाउ थर्ड आते हैं आयोर्टिक एरिया। तो थर्ड आयोर्टिक एरिया कहाँ पर है? ये हमारा राइट है और ये लेफ्ट एरिया है। तो राइट साइड में क्या है? आयोर्टिक एरिया राइट साइड में है और सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस, बिकॉज दिस इज द फर्स्ट इंटरकोस्टल स्पेस, दिस इज द सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस। तो जो ट्राइकस्पिड एरिया है वो कहाँ पर है? जस्ट जो हमारा आयोर्टिक एरिया है वो कहाँ पर है? राइट सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में है और 2 सेंटीमीटर अबे फ्रॉम द स्टर्नम, अबे या फिर बॉडी ऑफ स्टर्नम। तो 2 सेंटीमीटर अबे फ्रॉम द स्टर्नम, सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस, राइट साइड ऑफ द चेस्ट। सो ये क्या है? हमारा आयोर्टिक एरिया। अब देखते हैं हम पल्मोनरी एरिया। तो जो हमारा पल्मोनरी एरिया है वो लेफ्ट साइड है, बिकॉज आयोर्टिक राइट साइड था। तो जो हम क्योंकि यहाँ पर आयोटा का साउंड क्रिएट होगा, ये लेफ्ट पल्मोनरीज। तो पल्मोनरी एरिया ये कहाँ पर है? लेफ्ट सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस, ये लेफ्ट सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस और अबाउट 2 सेंटीमीटर अबे फ्रॉम स्टर्नम, स्टर्नम से 2 सेंटीमीटर अबे है। ये क्या है? हमारा पल्मोनरी एरिया। तो ये था हमारे लोकेशन ऑफ कार्डियक एरियाज ओवर द चेस्ट। तो चेस्ट में हमारे 4 कार्डियक एरियाज थे और ये क्या है? हमारी मिड क्लेविकुलर लाइन के मीडियली ही हमको 4 हार्ट साउंड मिलेंगे। 4 हार्ट एरियाज रहेंगे जो हमारी मिड क्लेविकुलर लाइन है, उसके कोई भी बाहर, आप देख रहे हैं कोई भी बाहर के साइड नहीं है। सो दिस इज द मिट्रल एरिया। ये भी मीडियली है, मीडियल ऑफ मिड क्लेविकुलर लाइन। ट्राइकस्पिड मीडियली सिचुएटेड है और आयोर्टिक भी मीडियली साइड है और पल्मोनरी भी। तो हमको क्लेविकुलर के आउटसाइड तो जाना ही नहीं है जब हमको चेस्ट का ऑस्कल्टेशन करना है बाय द स्टेथोस्कोप। सो ये हमारी वो स्टर्नम है और एक क्लेविकुलर है। तो ये हमारी मिड क्लेविकुलर लाइन है। थैंक यू।